बसमिल्ल वही आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बनी इसराइल के एक आबिद का वाक्यो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब कर बयान किया जाता है कि बनी इसराइल में एक आबिद रहा करता था इस जमाने में कोई आबिद इसके जैसा ना था इस वक्त में तीन भाई थे और इनकी एक बहन थी जो अभी तक कंवारी थी इसके सिवा और इनकी कोई बहन नहीं तफाकन इन तीनों भाइयों को कहीं लड़ाई पर जाना पड़ गया इनको कोई ऐसा शख्स नजर ना आया जिसके पास अपनी बहन को छोड़ जाए और इस पर भरोसा करें लिहाजा सब ने इससे राय परफाक पर किया के इसको आबिद के सुपुर्द कर दे वो आबिद इनके खयाल के मुआफ तमाम बनी इसराइलियों में नेक और परहेजगार था चाचा इसके पास आए और अपनी बहन को हवाले करने के की दरख्वास्त की कि जब तक हम लड़ाई से वापस ना आए हमारी बहन आपके सए शफकत में रहेगी आबिद ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और इनसे इनकी बहन से खुदा की पनाह मी वो ना माने और इसरार करते रहे इनकी बहन को अपनी निगरानी में रखना मंजूर कर अत्ता के हतिद ने इनकी दरख्वास्त को मंजूर कर लिया और कहा कि अपनी बहन को मेरे इबादत खाने के सामने इसी घर में छोड़ जाओ उन्होंने एक मकान में इसको लातार और चले गए वो लड़की आबिद के करीब एक मुद्दत तक रही अबिद ने इसके लिए खाना लेकर आता और अपने इबादत खाने के दरवाजे पर रख कर दरवाज़ा बंद कर लेता और वापस अंदर चला जाता और लड़की को आवाज़ देता था और वो अपने घर से आकर खाना ले जाती थी फिर रावी ने बयान किया था कि फिर शैतान ने आबिद को बहकाना शुरू किया तदा में इसको खैर की तरकीब देता रहा और लड़की का दिन में आदत खाने तक आना इस पर घिरा जहर करता रहा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये लड़की दिन में खाना लेने के लिए घर से निकले और कोई शख्स इसको देख ना ले इसलिए बेहतर ये है कि इसका खाना लेकर इसके दरवाजे पर रख आया इस पर अजर अजीम हो अर्ज़ ये कि आबिद खाना लेकर इसके घर जाने लगा कुछ मुद्दत बाद फिर शैतान इसके पास आया और इसको तरतीब दी और इस बात पर इसे अबराह कहा अगर तू इस लड़की से बातचीत किया करे वो तेरे कलाम से मनूस होगी क्यों ना कि इसको तन्हाई से सख्त वहत होती है शैतान ने इसका पीछा न छोड़ा हत्या के वोआब इस लड़की से बातचीत करने लगा ने इबादत खाने से उतर कर इसके पास आने लगा फिर शैतान इसके पास आया और इससे कहा कि तू अपने इबादत खाने के दरवाजे पर और वो अपने घर के दरवाजे पर बैठे और दोनों बाहम बातें करो ताकि इसको खुशी महसूस हो आखिरकार शैतान ने इसको इबादत खाने के दरवाजे पर ला बैठाया लड़की भी घर से दरवाजे पर आई इसी तरह एक जमाने तक ये हाल रहा शैतान ने अबिद को फिर कार खैर की गबत दी और कहा बेहतर है कि खुद लड़की के घर के करीब जाकर बैठे और हम कलामी करें इसमें ज़्यादा दिलदारी है अबिद ने ऐसा ही किया शैतान ने फिर तहसील सवाब की रगबत दी और कहा कि अगर लड़की के दरवाजे से करीब हो जाओ तो बेहतर है ताकि इसको दरवाजे तक आने की भी तकलीफ ना उठानी पड़े विद ने यही किया कि अपने इबादत खाने से लड़की के दरवाजे पर आके बैठता था और बातें करता था एक अरसे तक यही कफियत रही ऐतान ने फिर आबिद को उभारा कि अगर ऐन घर के अंदर जाकर बातें किया करे तो बेहतर है ताकि इस लड़की को बाहर ना आना पड़े और कोई इसका चेहरा ना देर्ज आबिद ने शिवा तैयार किया कि लड़की के घर के अंदर जाकर दिन भर इससे बातें किया करता और रात को अपने इबादत खाने में वापस चला जाता यहाँ तक के आबिद ने लड़की के जिनों पर हाथ मारा और इसके रक्सार का भोसा ले ली फिर रोज़ बारोज़ लड़की को इसकी नज़र में अराशता रहा और इसके दिल में बन करता रहा के वो इसके और ज़्यादा करीब हो गया और लड़की ने हमला होकर एक लड़का जना फिर शैतान बिद के पास आया और कहने लगा कि अब बताओ कि अगर इस लड़की के भाई आ गए और इस बच्चे को देखा तो तुम क्या करो मैं डरता हूँ कि कहीं तुम जलील ना हो जाओ या वो तुम्हें उसवा न कर बेहतर है तुम इस बच्चे को लो और ज़मीन में गाड़ ये लड़की जरूर इस मामले को अपने भाइयों से छुपाएगी इस खौफ से कि कहीं वो ना जान ले कि तुमने इसके साथ क्या हरकत की आबिद ने ऐसा ही किया और लड़के को ज़मीन में गाड़ फिर शैतान ने इससे कहा कि क्या तुम्हें इससे इबादत पर यकीन है कि ये लड़की तुम्हारी नशास्ता हरकत को अपने भाइयों से पुशीदा रखेगी हरगिज़ नहीं इसको भी पकड़ो और जिबा करके बच्चे के साथ दफन कर आबित ने लड़की को ज़िबा किया और बच्चे समेत आड़े में डाल कर इस पर एक भारी पत्थर रख दिया और जमीन को बराबर करके अपने इबादत खाने में जाकर इबादत करने लगा एक मुद्दत गुजरने के बाद लड़की के भाई लड़ाई से वापस आए और आबिद के पास जाकर अपनी बहन का हाल पूछा अबित ने इनको इसके मरने की खबर दी अफसोस जहर करके रोने लगा और कहा कि बड़ी नेक औरत थी देखो ये इसकी कब्र है आई कबर पर आए और इसके लिए दुआए खैर की रावी बयान करते हैं कि जब रात हुई और वो अपने बिस्तरों पर सोए तो शैतान इनके ख्वाब में एक मुसाफिर आदमी की सूरत में आए बड़े भाई के पास गया और इसकी बहन का हाल पूछा इसने आबिद का इसके मरने की खबर देना और इस पर अफसोस करना और मकाम कबर दिखाना बयान ऐतान ने कहा सब झूठ है तुमने क्यों अपनी बहन का मामला मान लिया आबिद ने तुम्हारी बहन से बदअाल किया वो हमला हो गई और एक बच्चा चढ़ा तुम्हारे डर के मारे इस बच्चे को इसकी माँ समेत जिबा किया और गढ़े में खोद कर दोनों को इसमें डाल शैतान ने मजीद कहा जिस घर में तुम्हारी बहन थी इसके अंदर दाखिल होने में वो गढ़ा दहानी जानब पड़ता है चलो और इस घर में जाकर देखो तुमको वहाँ दोनों माँ बेटे एक जगह मिलेंगे जैसा कि मैं तुमको बयान करता हूँ फिर शैतान तुम दूसरे भाई के ख्वाब में आए इसे भी ऐसा ही कहा फिर छोटे भाई के ख्वाब में आया इसे भी ऐसा ही कहा जब सुबह हुई तो सब लोग बेदार हुए और तीनों अपने अपने ख्वाब से तजुब में थे हर एक आपस में एक दूसरे से बयान करने लगा कि मैंने रात अजीब ख्वाब देखा सब ने बहम जो कुछ देखा था बयान किया बड़े भाई ने कहा ये ख्वाब फकत एक ख्याल है और कुछ नहीं ये जिक्र छोड़ो और अपना काम छोटा का। भाई कहने लगा कि मैं तो जब तक इस मकाम को देख ना लूँ बाज ना आऊँ तीनों भाई चले गए जिस घर में इनकी बहन रहती थी आए दरवाज़ा खोला और जो जगह ख्वाब में बताई गई थी इसे तलाश और जैसा इनसे कहा गया था कि इनकी बहन और इसके बच्चे को एक घड़े में ज़िबा किया हुआ इन्होंने आबिद से कल अफालियत दरियाफ्त की आबिद ने इस कौल की इस अफाल के बारे में तस्दीक इन्होंने अपने बादशाह से जाकर आबिद की शिकायत की आबिद को फिर इसके इबादत खाने से निकाला गया और इसको मरने के लिए ले जाया गया जब इसको मारने के लिए ले जाया जा रहा था तो शैतान इसके पास आया और कहा तुमने मुझे पहचाना मैं ही तुम्हारा वो साथी हूँ जिसने तुमको औरत के फितने में डाल दिया यहाँ तक तुमने इसको हमला कर दिया और ज़िबा कर अब अगर तुम मेरा कहना मानो और तुम मुझको सजदा करो तो तुम्हें मैं इससे निजात दिला दूँगा आबिद ने सजदा किया खुदा अल्लाह ताला से फिर जब आबिद शख्स ने कुफर किया तो शैतान इसको इसके साथियों के कब्जे में छोड़कर चला गया। इन्होंने इसको इसके काफिर किरदार तक पहुँचा इस वाक़े से हमें यह सबक मिलता है कि अंदाज़ा कीजिए कि शैतान हमारा किस अंदर संगीन दुश्मन है और इसके बाद इसी कदर संगी है चुनाचा हमें चाहिए कि इस वाक्य से सबक हासिल करें और शैतान के पढ़ियों से अपने आप को बचाएँ अल्लाह ताला हम सब को हिफाजत फरमाए आमीन या आलमीन हमारा चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब करें